रुडोल्फ डीजल नाम के एक व्यक्ति जो डीजल इंजन को इन्वेंट किए थे, और वो 1930 में सुसाइड कर दिया था क्योंकि वो कभी सोचे नहीं थे कि उनका ये डीजल इंजन आज इतना लोगों के काम में आएगा। दैट्स गजब। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।